फाफामऊ जंक्शन है, स्टेशन रेलवे का देखिए। जो पानी टंकी है वहीं में फाफामऊ जंक्शन है ट्रेन पकड़ने के लिए। वहाँ आके तब उनको फाफामऊ सिटी है भैया लोग। ये विनीता हॉस्पिटल है, बहुत माना जाना है। फाफामऊ में मशहूर है विनीता हॉस्पिटल। सबसे पुराना पानी टंकी है। फाफामऊ सिटी है भैया। इस रोड से कानपुर जा सकते हैं, लखनऊ जा सकते हैं, बरेली जा सकते हैं, गोंडा जा सकते हैं। भैया लोग फाफामऊ सिटी कैसा है, वीडियो अच्छे लगे लाइक और शेयर करिए। पहले जो पीपल के पेड़ है टंकी के पहले पुराना रास्ता वही था। वाला पुराना पुल अपना नाला दिखाओ। बाएं हाथ से जाएंगे तो फाफामऊ स्टेशन जाएंगे आप। राइट हैंड घूम के आपको जो डीजी आ रहा है गाड़ी उससे भी जाएंगे तो फाफामऊ स्टेशन। यूनियन बैंक ATM है। माताओं वालों भाइयों वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर कर देना। मैं ऐसे ही काम से टेक्निकल वीडियो लाता रहूँगा।